आज तक तुम्हें भी बचपन से हिचकी के नाम पर मेरी तरह उल्लू बनाया गया कि जब हमें कोई याद करता है तो हमें हिचकी आती है। पर असली कारण मैं बताता हूँ। हमारे लंग्स के नीचे पेट के ऊपर एक डायफ्राम की मसल होती है। यह डायफ्राम अप एंड डाउन होता है जब हम सांस लेते हैं, ताकि लंग्स को स्पेस मिल सके अपने अंदर हवा भरने के लिए। पर होता क्या है कि जब हम स्पीड से खाना ठूसते ठूसते कुछ ज्यादा ही ठूस लेते, तब हमारा पेट फूल जाता है। तो इसके फूलने की वजह से डायफ्राम को जगह नहीं मिल पाती अप डाउन होने की। तो डायफ्राम अजीब तरह से काम करने लगता है, जिससे लंग्स भी अच्छे तरह से वर्क नहीं कर पाते। और इसकी वजह से गले में मौजूद एक मसल होती है जो सांस लेते समय ओपन एंड क्लोज होती है, उसके भी दौड़े पन्ने शुरू हो जाते हैं। इसी वजह से हमें हिचकी आती है।